क्या आप यकीन करेंगे, दुनिया में एक ऐसा कॉफी पाउडर है जो जानवर की पोटी से बनाया जाता है। इस कॉफी का नाम है कॉफी लुवाक और इनकी कहानी शुरू होती है एक छोटे से जानवर सिविट से। सिविट की उम्र लगभग 20 साल तक होती है। इनकी शरीर की लंबाई होती है 71 सेंटीमीटर तक। इनकी पूंछ की लंबाई होती है 65 सेंटीमीटर तक और वजन की बात करें तो 5 केजी तक होती है। सिविट अधिकतर कहाँ पाया जाता है? इंडिया, इंडोनेशिया, थाईलैंड जैसे बड़े देशों में पाए जाते हैं। सिविट पके हुए कॉफी चेरी खाता है। उनके पाचन तंत्र से गुजरने के बाद कॉफी बीज पोटी के रूप में बाहर निकलते हैं। इन बीजों को साफ करके सुखाकर और भूनकर कॉफी बनाई जाती है। अगर आपको भी ऐसे वीडियो देखना पसंद आता है तो मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर सकते हो।